हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल इजी टेक। आज की वीडियो का टॉपिक है, इफ़ आपके इंस्टाग्राम में नो साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, आप इंस्टाग्राम ओपन कर रहे हो और कोई भी साउंड नहीं क्लियर सुनाई दे रही है आपको रील्स या वीडियोस की, तो आप उसे कैसे फिक्स कर सकते हो। तो सबसे पहले उसके लिए आपको सेटिंग्स में जाना होगा और नीचे स्क्रॉल करना होगा और यहाँ पर आपको ऐप्स मिलेगा। आपको सिंपली इस ऐप्स पर टैप करना होगा, फिर नीचे स्क्रॉल करना होगा आपको और आपको इंस्टाग्राम फाइंड आउट करना होगा। इंस्टाग्राम पे टैप करना होगा, फिर नीचे स्क्रॉल कर आना होगा आपको और उसके बाद आपको स्टोरेज पे टैप करना होगा और क्लियर कैश कर देना होगा। इन स्टेप को करने के बाद आपको ये जो प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है वो एकदम फिक्स हो जाएगी। और फिर भी नहीं हो रही तो आपको सिंपली अपने इंस्टाग्राम को डिलीट करके फिर से डाउनलोड करना होगा। ये प्रॉब्लम एकदम फिक्स हो जाएगी। सो आई विश आपको वीडियो पसंद आई होगी और आपको आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल गया होगा।